पुराने हिंदुस्तान के घरों में एक ही नुस्खा सबसे ज्यादा माना जाता था, हल्दी अजवाइन काढ़ा। ठंड लगते ही दादी माँ बोलती थी, इसका एक सिप और बदन फिर से गर्म। आज वही सेंचुरीज ओल्ड रेसिपी बना रहे हैं मॉडर्न किचन में। 1 कप पानी गर्म करो, फिर अजवाइन, हल्दी, तुलसी, काली मिर्च और अदरक, ये सब सदियों से विंटर के नेचुरल प्रोटेक्टर माने जाते हैं। बॉईल अंटिल इट टर्न गोल्डन एंड अरोमेटिक। फिर गुड़ डालकर स्ट्रेन करो। एक गरम सिप जो वही पुराने जमाने वाली वार्मथ दे और विंटर को आज भी बिल्कुल हल्का बना दे।